व्हाट्स अप एवरीबॉडी, माय नेम इज साहिल एंड यू आर वाचिंग साहिल टी व्लॉग्स। और आज हम लोग जा रहे हैं मेरी गाड़ी का टायर चेंज कराने के लिए। सॉरी ये आवाज़ बहुत कम आ रही है क्योंकि ये थोड़ा नया कवर है, इस चक्कर में आवाज़ थोड़ी कम हो रही है। पर तभी अभी हम लोग थोड़ी देर में जाएंगे। मैं थोड़ा थक गया हूँ, थोड़ा सा कुछ काम से बाहर गया था। अभी तैयार होके तुरंत जाते हैं थोड़ी देर में और आपको दिखाते हैं होता है क्या। ओके, स्टे ट्यून। 20 minutes later. गाइस यहाँ पर बोल रहे हैं कि हवा निकल रहा है गाड़ी से। वो उसी दिन पंचर हो गया था और यहाँ पर ना टायर में क्रैक्स आ गए हैं यहाँ पर, तो उस चक्कर में दिक्कत हो रहा है। चल 1 eternity later. हम लोग कुछ खाने के लिए आए हैं। अभी इन दोनों चुतियों को भूख लग रहा था, इसलिए टायर चेंज कराने से पहले हम लोग ये सब खाएँ के जाएंगे। उसके बाद टायर चेंज करेंगे और बाकी चीज़ भी आदर्श की गाड़ी। और ये तो अपने दोस्त की चेतन भैया की गाड़ी। हाँ, और हम लोग टायर लेने आए अभी। ये वाला टायर नहीं, ये टायर नहीं लगाएंगे। ये पतला वाला लगाएंगे। इंडोनेशिया टायर मस्त भागेगी गाड़ी। गाइस ये 150 है R15 के लिए। तो अपने C8 Zoom चूज़ किया 150। और यहाँ पर जेके टायर्स भी, अपोलो भी है। कार का CD 807 मिशलिन का ही मिल जाएगा आपको यहाँ पर। मिशलिन का तो ये लगाया, चेतन लगाई है। कैसा चल रहा है मिशलिन का भैया? कैसा चल रहा है मिशलिन का? अच्छा वो छिटकता ही कम था। 12 seconds later. Get the bag, yeah, get the bus. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Secure the bag, yeah, get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex on. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo. तो आए यामाहा अब वो स्प्रॉकेट लेने के लिए गाड़ी का। अरे ये रेड उठा के ना आल पर इसको पसंद आ गई है। तो गाइज हम लोग आ गए हैं यामाहा लेने के लिए स्प्रॉकेट। एक ओवर फिर से गांड मारेगा गाड़ी के, कुछ नहीं मार रहे हैं और आप नया टायर डालेंगे। Like spinning in a 644. Cash money like 514. Ball like AD24. No sleep anymore. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip. धुआं निकल रहा है, धुआं बहुत देर हो गया। मेरे घर पर मान लो तो मैं तो मार। वो टायर खोल रहे हैं। यस भैया, यस भैया। घेर में गाड़ी का आ गया। अरे फुल जाम है। 1 pair of pants later.
स्क्रैच नहीं आता भैया इस पे? कभी नहीं आता ना? सुंदर सुंदर, एक नंबर दिख रहा है। बैंक लिया था ना, तो क्या बोलते हैं, हाँ होगा ना, तो पूछ रहे थे कि पेमेंट करोगे क्या आप? 5 साल नाइस। थोड़ा सा चौड़ा और दीजिएगा। हाँ वो तो लगेगा ही, देखते हैं कितना। देखते हैं। तो इन पॉकेट लाने गए हैं? अच्छा तब ठीक। अच्छा हाँ। ऑडियो में डालना पड़ेगा अलग अलग कुछ कुछ। भरा के टोटल क्या हुआ? 30 पूरा? 32 ठीक। सामने 28। ये हम लोग का टायर था और ये यहीं से क्रैक आ गया था और ये पूरा फाड़ दिया गया है यहाँ से। देखते हैं अभी अपना नया टायर, और ये ऐसे दिख रहा है अभी, गाइस नया टायर इतना मोटा। अब अपना नेक्स्ट ब्लॉगिंग कसूरी में होगा बाइक के साथ। गाड़ी की मस्त का फुल मेहनत चल रहा है बिल्कुल गाड़ी के ऊपर, बहुत ज़्यादा मेहनत। यश भाई रुक जाते इस पॉकेट के नाम से। अभी कहाँ लेकर क्या नया टायर, बहुत मेहनत के बाद। 1 hour later. ये हम लोग का नया स्प्रॉकेट और ये नए ब्रेक पैड्स, सामने के लिए ब्रेक पैड चेंज करना पड़ेगा हम लोग को, और ये नया स्प्रॉकेट लगाना पड़ेगा। तो गाइस देख सकते हो ये सिर्फ दांत टाइप के रहते हैं, एक टूट गया है, एक है, तो इससे ना गाड़ी की परफॉर्मेंस थोड़ी कम ज़्यादा हो जाती है। तो नहीं, हमेशा चेंज कराते रहना चाहिए हम लोग को 10,000 किलोमीटर में। ये पुराना स्प्रॉकेट निकल गया और इसका भी हालत वैसी ही है, एक दांत टूटा हुआ है तो एक दांत पूरा ख़त्म हो गया है। और ये रहा नया स्प्रॉकेट चमचमाता हुआ। तो गाइस स्प्रॉकेट लग गया अपना, और ये सामने का भी लग गया है, यहाँ से ये भी लग गया, मस्त सिल्वर मस्त दिख रहा है, सुंदर सुंदर।